फ्रेंड्स, आपके यूट्यूब चैनल मिस्टर हेल्थ में आपका स्वागत है। आज हम लोग खांसी के बारे में डिस्कस करेंगे। खांसी कफ कफ एक प्राकृतिक प्रक्रिया है जो हमारे शरीर के वायु मार्ग से जलन पैदा करने वाले तत्वों को साफ करने में मदद करता है। यह हमारे शरीर के गले, फेफड़े में उपस्थित बलगम तथा अन्य पदार्थों को बाहर निकालने में मदद करता है। या कफ लंग्स थ्रोट में इन्फेक्शन के कारण होता है। यह एक अपने आप में कोई डिजीज नहीं है, लेकिन अनेक बीमारियों के सिम्टम्स हैं। साइनस का संक्रमण सूजन, जिसे साइनस भी कहा जाता है, साइनसाइटिस के कारण बलगम का उत्पादन बढ़ जाता है, जो फिर गले के पीछे और बाहर वायरल या बैक्टीरियल इन्फेक्शन के कारण श्वसन नली में सूजन आ जाती है। अत्यधिक बलगम और कफ उत्पादन हो सकता है तथा सांस लेने में कठिनाई हो सकती है। ये सभी श्वसन तंत्र से रिलेटेड बहुत ही खतरनाक बीमारी है। कफ का अगर प्रॉपर ट्रीटमेंट नहीं किया जाए और उसका प्रॉपर डायग्नोसिस और टेस्ट नहीं किया जाए तो उससे पेशेंट को टीबी, ट्यूबरकुलोसिस होने की संभावना बढ़ जाती है। यह एक बहुत ही घातक बीमारी है, इसलिए खांसी के समय रहते उचित ट्रीटमेंट और उचित जांच कराना काफ़ी आवश्यक होता है। इसीलिए खांसी को एक बीमारी नहीं, कई बीमारियों का कारण माना जाता है। खांसी के लक्षण अलग अलग हो सकते हैं, लेकिन सामान्य लक्षणों में शामिल है गले में खराश, गले में दर्द, बुखार, सिर दर्द, छाती में जकड़न, बलगम, कफ आना और सांस लेने में कठिनाई होना है। गले में दर्द, गले में खराश, बुखार, सिर दर्द, उल्टी, छाती में जकड़न और दर्द, श्वसन नली में सूजन, साइनस के इन्फेक्शन, नाक बहना इत्यादि इसके प्रमुख लक्षण हैं जो अक्सर खांसी में दिखाई पड़ते हैं। इन सभी लक्षणों में कोई भी 2 या 3 लक्षण मैच करे तो तुरंत डॉक्टरों से सलाह लेना चाहिए और उचित ट्रीटमेंट लेना चाहिए। कफ के इन्वेस्टिगेशन के रूप में सीबीसी, स्पूटम एएफबी, ब्लड कल्चर, एचआईवी टेस्ट, डब्ल्यूबीसी, ईएसआर का टेस्ट कराना चाहिए, जो बीमारी के काफ़ी करीब और नज़दीक लक्षण को सब बताते हैं। ट्रीटमेंट प्रोटोकॉल की बात की जाए तो इसके लिए स्कोरिल डीएक्स सिरप 10 ml 3 बार सुबह, दोपहर, शाम खाने के बाद लेना चाहिए। इसके अलावा सिरप ग्रीनलिक्चस एलएस, इसे सुबह, दोपहर, शाम 10-10 ml 3 बार लेना चाहिए। दोनों में से किसी एक सिरप को ही लेना चाहिए। इसके साथ ही टैबलेट लिम्सी, जो अपनी इम्यूनिटी को बूस्ट करता है, इसको एक टैबलेट दिन में किसी समय 7 दिनों तक लेना चाहिए। यदि खांसते खांसते सीने में दर्द हो तो दर्द निवारक के रूप में डाइक्लोफेनिक और पैरासीटामोल के कंपोजिशन का टैबलेट, जिसे फेनक प्लस के नाम से जाना जाता है, उसे सुबह शाम लेना चाहिए। इसके साथ ही एंटीबायोटिक के रूप में टैबलेट नोवामेक्स सीवी 625 mg सुबह शाम 3 दिनों तक लेना चाहिए, जिससे गले की खांसी और खराश और उससे रिलेटेड जो भी समस्या हो उसको ठीक करने में काफ़ी मदद करता है। यह एक बहुत ही बेहतरीन एंटीबायोटिक है और एंटीबायोटिक कंपोजिशन है जो काफ़ी राहत देता है। इसके साथ ही एक टैबलेट एस्टेरॉयड ओमेनाकार्टिल 20 mg का उपयोग करते हैं। इसे दिन में एक बार 3 दिनों तक लेना पड़ता है, जिससे गले में इचिंग और खराश की कमी को ठीक करता है और स्वेलिंग को भी। इसके साथ टैबलेट सॉल्विन कोल्ड टैबलेट सुबह शाम एक टैबलेट लेना चाहिए। इससे गले के अंदर खराश, बुखार और दर्द और इचिंग को यह कम करता है। इसके साथ ही यह काफ़ी बेहतरीन और अच्छी ब्रांड की कंपनी है, जिसे यूज करने से लोगों को काफ़ी राहत मिलता है। और इसमें 3 तरह की दवाओं का मिश्रण होता है, पैरासीटामोल, फिनाइलेफ्रिन और फिनाइलमेलिएट। इसके अलावा इस चैनल पे बहुत से हेल्थ टॉपिक पड़े हुए हैं, जिसे पढ़ के आप लाभान्वित हो सकते हैं। थैंक यू।